चाहता हूँ कि लठ मार के गाड़ कर दूंगा चिपचिपी, पर होने नहीं दूंगा तुम्हें आमिर शक्ति की। और मैं सभी लोगों से ये भी कहना चाहता हूँ कि घर से सिर्फ जरूरी काम से ही निकले, और जब निकले तो मुंह पे गालियां लेके निकले, और घर बैठे टिकटॉक की रेटिंग गिराते रहे प्ले स्टोर पे जाके। और किसी लौंडे के मोबाइल में ये चीजें मिले तो मुझे बताएं, गोली गाल पे मारूंगा रुपए। गाली कहाँ है तेरे मुंह पे? गाली है कि साहब N95 की गाली है। भको। 4 चवन्नी घोड़े पे टिकटॉक मेरे लोड़े पे। वाह बहुत बढ़िया बेटे, निकलो।